kinetics. Almost we are at the middle part of the chapter, and we are discussing core concepts related with the chemical kinetics. What is meant by chemical kinetics? We have seen in last lecture, chemical kinetics is a branch of physical chemistry where we are dealing with a rate of chemical reaction and mechanism of chemical reaction, that is called as chemical kinetics. So here in the chapter, initially we have seen what is the rate of reaction, that is change in concentration upon time taken is called the rate of chemical reaction. Rate of reaction can be given in terms of reactant as well as in terms of product. And also rate can be expressed in average rate of reaction and instantaneous rate of reaction. As far as theoretical part is concerned, mostly we are dealing with instantaneous rate of chemical reaction we have seen. The difference between both is nothing but just a triangular delta or differential delta. That is the rate what we have seen. And we also seen there are factors which affect the rate of chemical reaction. And first factor is nothing but the rate law. Second factor is the rate constant. And third factor is nothing but, you can say here, the order of a reaction. So we have seen that reaction. So also we have seen rate law is not sufficient to give the relation between concentration of reactant reacted in a time t. Matlab, how much concentration is reacted in a given time and how much is remaining. That is that we won't be able to calculate with the rate law. And hence we have brought a term called as an integrated rate law. In last lecture, we have discussed the concept called as an integrated rate law for first order reaction. So hope many amongst you are able to recall that part. That is integrated rate law for first order reaction. Okay, so John Nicol discussed Keller, that is integrated rate law. For first order reaction, K is equal to 2.303 upon T log base 10 A naught upon A T. So that is the rate of reaction what we have seen here. ठीक है, ये हमने उसके अंदर डिस्कस किया था. Yeah. So उसके हिसाब से इक्वेशन हमने कल डिराइव किया था, जिसके अंदर हमने देखा कि K is nothing but the rate constant of the reaction, T is nothing but the time, A naught is the initial concentration, AT is the final concentration remaining after time T. Everyone need to remember this well. AT is the concentration remaining after time T. Also, इस इक्वेशन को हमने मॉडिफाई किया था. दूसरा इस रिएक्शन इस इक्वेशन को मॉडिफाई किया था हमने. K is equal to 2.303 upon T log base 10 concentration, sorry, log base 10 A upon A minus X. इसे हम लोग ब्रैकेट में भी ले सकते हैं और ऐसा भी ले सकता है. सो कल हमने ये इक्वेशन डिस्कस किया था, ठीक है ना. सो अगर आपको याद आ रहा है तो आप चाहते हो कि ये इक्वेशन हमने कल डिस्कस किया था, जिसके अंदर ए रिप्रेजेंटिंग द इनिशियल कंसंट्रेशन एंड एक्स रिप्रेजेंट द कंसंट्रेशन रिएक्टेड इन टाइम टी, कितना रिएक्ट हुआ. सो देयर आर डिफरेंट मॉडिफिकेशंस ऑफ दिस इक्वेशन व्हाट वी कैन फॉलो एंड अकॉर्डिंगली वी कैन हैव द रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन. ये हमने कल के लेक्चर में डिस्कस किया. कल हमने एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर इसके साथ डिस्कस किया कि being though this is a first order reaction, there may be some reaction which never goes to the completion because there may be equilibrium at end. Or equilibrium aayega to reaction ka end point nikalna hamare liye mushkil hota hai, ya fir kuch reactions bahut slow hote hain, un reaction ka bhi rate nikalna, time factor nikalna mushkil hota hai. Isliye half life period naam ka ek concept introduce kiya jata hai, that's called half life period. So we have to discuss today called as half life period concept, half life of reaction or half life period of reaction, half life period, which is denoted by T, right suffix में 1/2. So this is the notation what is used for this T, right suffix में 1/2, that is for a half life period of a chemical reaction. ये term क्यों लाना पड़ता है और कैसे लाना पड़ता है उसके बारे में मैंने आपको एकदम clear था कि half life period जो होता है, that is you can say some of the reaction which never goes to the completion number one, or some of the reaction which are very slow reaction. In this reaction, to calculate the total time required for the completion of the reaction is too much, and that's why we need to introduce this concept called half life period. Okay, ab dekhiye half life period ke concept ke bare mein jaate hain, but we have this equation. Ye equation lete hain, we have this equation, ye hum lete hain, we have, that is K is equal to 2.303 upon T log base 10 concentration A naught upon concentration A T. Aur iske bare mein aapko clear bataya ki kya meaning hai term ka, ye janna zaruri hai. जिसके अंदर K is nothing but rate constant of the reaction, which is very characteristic of the reaction. T is the time at what time we are going to calculate the concentration, initial concentration, and this is the concentration remaining after time T. ये उसके अंदर का terminology. When we are talking half life period, इसका मतलब ये है, इसका पहला definition आता है और definition के आधार पर फिर वो values हम लोग calculate करते हैं. Half life period का मतलब ये होता है time required to react half of the initial concentration. Time required to react half of the initial concentration is called the half life period. अब देखिए, मानो हमारे पास 10 molar concentration है, मानो just supposed to be, मानो हमारे पास 10 molar concentration है initial,
तो उसका आधा कितना बनेगा? 5 मोलर. 5 मोलर कॉन्सेंट्रेशन रिएक्ट होने के लिए जो भी टाइम लगेगा, दैट इज कॉल्ड हाफ लाइफ पीरियड ऑफ द रिएक्शन. सो हाफ लाइफ 5 मोलर. अगर हमारे पास 1 मोलर कॉन्सेंट्रेशन है, उसका हाफ कितना होगा? 0.5 मोलर, लाइक दैट. सो इन दैट सेंस, व्हाट इज हाफ लाइफ पीरियड ऑफ द रिएक्शन? इट इज अ टाइम रिक्वायर्ड टू रिएक्ट हाफ ऑफ द इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन. हमने इनिशियली जो भी लिया है, उसका आधा कॉन्सेंट्रेशन रिएक्ट होने के लिए जो भी टाइम लगेगा, उसे कहा जाता है हाफ लाइफ पीरियड. सो अकॉर्डिंग टू दिस डेफिनेशन वी कैन से लाइक दैट, सपोज हम जानते हैं इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन इज नोटेड बाय ए नॉट. Initial concentration is noted by A naught at time t is equal to zero. देखिए, very important है. Initial concentration A naught, जो time t is equal to zero इतना है, उसमें कोई change नहीं. Now final concentration is given by A t. Final concentration is given by A t. और A t क्या है? A t must be half. When? A t must be half. देखिए, half life period का definition क्या है? Time required to react half of the initial concentration. Initial concentration कितना आपका? A naught. इसका half कितना होगा? A naught का half होगा A naught by 2. So this is nothing but the A naught by 2. And this is nothing but the AT. And AT is what? At what? When? At time. T is equal to T 1/2. अब देखिए, this is very important. This is very important. Initially concentration is A naught when time T is equal to 0. And the final concentration which is denoted by AT must be A naught by 2. Initial ka aadha, A naught by 2 at time t is equal to t 1 half. Here it should be t 1 half. Time has to be 1 half. The reason behind that, we have defined definition for half life period. Half life period ke liye humne definition define kar diya. That is time required to react half of the initial concentration. Then that is called a half life period. So initial time t is equal to 0 hai. So final time half life hi hona hai. Jabki final concentration A naught by 2 hoga. Initial ka aadha matlab A naught by 2 hoga. ये हमारे बैठ जाते हैं. तो आप देखिए, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन हमारा ए नॉट है और हमारा फाइनल कॉन्सेंट्रेशन ए टी का वैल्यू है ए नॉट बाय 2. दीस आर द वैल्यूज व्हिच वी कैन सब्स्टिट्यूट हियर इन दिस इक्वेशन. सपोज दिस इज इक्वेशन नंबर 1, वी कैन पुट दिस वैल्यूज हियर इन इक्वेशन. देयरफॉर वी गेट के इज इक्वल टू दिस 2.303 एज इट इज. हियर टाइम हैज टू बी रिप्लेस्ड बाय टी 1/2. सो दिस इज टी 1/2, क्योंकि टाइम हम हाफ लाइफ पीरियड ले रहे हैं. तो टी 1/2 टी हैज कौन सा लगा क्या मालूम. हेलो, is there any doubt to anyone? Okay. Is there any doubt to anyone? Okay. T. So, substituting these values here in this equation, we can say here k is equal to 0.303 t 1/2. T has to be replaced by t 1/2. Here we get it. Log base 10. Here, a naught क्या होगा आपका? As it is a naught होगा. और at का वैल्यू कितना है? a naught by 2 है. So here you can say a naught by 2. ये वैल्यू हमने यहाँ पे रख दिया. So we got this a naught by 2. इतना वैल्यू हमने यहाँ पे मिल जाता है. ठीक है. अब इसे जस्ट सॉल्व करना है, सिंपलीफाई करना जो भी है. So a naught कैंसिल हो जाएगा. ये 1/2 ऊपर आएगा. So here it will be k is equal to 2.303 upon t 1/2 into log base 10 2 ऐसा आएगा. अब इसका नेक्स्ट ये वैल्यू ए भी लेते, दैट इज k इज इक्वल टू 2.303 अपॉन t 1/2 log base 10 2. सीधा मैंने यहां पे लिया है, वही स्टेप है. अभी log base 10 2 को सॉल्व करना है वापस. तो हियर k इज इक्वल टू 2.303 into 0.3010 log of 20 इज विद कैरेक्टरिस्टिक 0.3010 आएगा अपॉन t 1/2. सो k इज इक्वल टू K is equal to 0.693. मैंने पहले क्लियर किया आपको कि हाफ लाइफ पीरियड ऑफ द रिएक्शन ये टर्म हम क्यों लेना पड़ता है, कब लेना पड़ता है. तो इसके अंदर हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि हाफ लाइफ पीरियड तभी लेना पड़ता है जब रिएक्शन कंप्लीट नहीं होता है, कंप्लीशन को नहीं जाता है. और उसके कई सारे कारण हो सकते हैं, उसमें से दो मेजर कारण ये है. सम ऑफ द रिएक्शन इक्विलिब्रियम इज अटेंड एंड दैट्स व्हाई नेवर गोज टू द कंप्लीशन. और इन सम ऑफ द रिएक्शंस रिएक्शंस आर वेरी स्लो
So it will take a long time to observe the reactions. In that case, the half-life period is the very crucial or a very important terminology by which we can calculate a long period, how much time it will take for the completion and everything. So that's why half-life period is very, very important phenomena. It's very important concept. We generally, we need it here for this reaction. Clear with this? But this equation is specially for half-life period of first order reaction. Because हम जो derivation दे रहे थे, these are for first order reactions. ये नहीं बोलना हम लोगों को, ये उनके लिए दिया करें. Clear with this? So once again, देखिए आप लोग की कल के lecture तक हमने ये देखा था, that is nothing but you can say integrated rate law of first order reaction. ये जो था, मतलब ये जो दिख रहा है, this is nothing but you can say integrated rate law of first order reaction. So this was the integrated rate law for first order reaction जो हमने यहाँ पे लिखा है. तो ये था जो हमें कल दिया गया. तो इंटीग्रेटेड रेट लॉ यूज करके हम लोग कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट रिएक्टेड इन टाइम टी कैन कैलकुलेट. वी कैन कैलकुलेट दैट्स व्हाट वी आर दिस वन. बट देयर आर सम रिएक्शन व्हिच नेवर गोस टू द कंप्लीशन बीइंग दे आर वेरी स्लो या दे मे अटेन इक्विलिब्रियम एंड दैट्स व्हाई फॉर दैट वी नीड टू इंट्रोड्यूस दिस न्यू टर्म कॉल्ड एज हाफ लाइफ पीरियड. सो हाफ लाइफ पीरियड क्या होता है हमने देखा. इट इज अ टाइम रिक्वायर्ड टू रिएक्ट हाफ ऑफ द इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन. इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन जो भी दिया है रिएक्टेंट का हमें वो रिएक्ट होने के लिए जो भी टाइम लगता है उसे कहा जाता है हाफ लाइफ पीरियड. सो वी हाफ लाइफ पीरियड इज नोटेड बाय टी राइट सफिक्स में 1/2 राइट सफिक्स में लोअर साइड में 1/2 लिखा जाता है दैट इज हाफ लाइफ पीरियड. सो वी हैव दिस इक्वेशन जो हमने कल देखा था k = 2.3 / t log base a not / at. इसके अंदर हमने देखा इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन इज ऑलवेज नोटेड बाय a not व्हिच इज एट टाइम t = 0. नाउ फाइनल कॉन्सेंट्रेशन इज नोटेड बाय at. at कितना होगा तो 80 होगा a not by 2. a not हमारा इनिशियल है उसका आधा मतलब a not by 2 होगा when time t is equal to 1/2. time t is equal to 1/2 मतलब half life period में concentration इतना होगा. ये values हमने इस equation में substitute कर दिया और हमने simplify कर दिया. finally we got to this that is t 1/2 is equal to 0.693 upon k. this is the formula, this is the concept by which we can calculate the half life period. मतलब if we know the half life period we can calculate the rate constant. if we know the rate constant we can calculate the half life period. और half life period और k constant calculate कर पाते तो हम इस टर्म में से time भी निकाल सकते हैं. So this is the importance of this, you can say, half-life period concept for the first order reaction. Clear with this? So yeah. So that is what we can say. The first order reaction is over here. दोनों तरीके से first order reaction यहाँ पे हमारा complete होता है. First order reaction क्या था? उसके अंदर क्या सीन? Now इसके अंदर और एक equation आता है. That is, you can say, first order reaction for the gaseous reaction. Gaseous reaction क्या आता है? तो वैसे जो भी screenshot निकालना चाहते हैं या note down करना चाहते हैं, please have it. एक बार निकालिएगा because it's important. So take either screenshot or either you can say. You can have write this equation. Next concept. Read again. We have to discuss again here integrated rate law of first order reaction, but in gaseous phase we have to find out integrated rate law for gaseous phase reactions. So you can say integrated rate law of first order reaction in gaseous phase or gaseous state. Matlab रिएक्शन तो फर्स्ट ऑर्डर होगा लेकिन गैसीय स्टेट में होगा और गैसीय स्टेट में वो तो डिफरेंस किस का बात का आएगा. देखिए ना कि कंसंट्रेशन जो है व्हेन द सब्सटेंसेस आर इन गैसीय फॉर्म कंसंट्रेशन कैन बी एक्सप्रेस इन मोल्स पर डीएम क्यूब एज वेल एज पार्शियल प्रेशर के फॉर्मेट में कंसंट्रेशन एक्सप्रेस किया जाता है. एंड दैट्स इक्वेशन जस्ट थोड़ा सा उसके अंदर शिफ्ट इक्वेशन के अंदर आ जाता है. अगर हम ऐसा रिएक्शन कंसिडर करते हैं कि सपोज ये हियर ए गिव्स यू बी प्लस सी ऐसा हमारा रिएक्शन कंसिडर रिएक्शन. ओके सो दिस इज द रिएक्शन. Consider a reaction. A gives you B plus C. अभी इसके अंदर देखिए, A is reactant, B and C are the products. ये हमारे उसके अंदर उसके हिसाब से आ जाते हैं. अभी होता क्या है कि A is again in gaseous form, B is again in gaseous form, and C is also in gaseous form. So all the reactants and products are in gaseous form. So whenever substances are taken in gaseous form, तो उसके अंदर थोड़ा सा कहीं ना कहीं change होता है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा बदलाव होता है, कोई ना कोई थोड़ा सा problem उसके अंदर होता है. Now अभी इसी को जो हम लोग consider करते हैं, मतलब we have to consider gaseous state, at that time, इस equation के थोड़ा सा बदलाव हो जाता है क्योंकि concentration can be expressed in terms of partial pressures, ठीक है? So we can say initial pressure
इनिशियल प्रेशर ऑफ ए सब्सटेंस, इनिशियली सिर्फ ए ही होगा हमारे पास, बी और सी तो बाद में बनने वाले, तो इनिशियल प्रेशर ऑफ ए इज पी आई, पी आई मतलब प्रेशर इनिशियल ऑफ ए एट टाइम टी इज इक्वल टू जीरो, तो टाइम जीरो है इनिशियली, तब ए का प्रेशर पी आई इतना है, पार्शियल प्रेशर कैंसिल, पी आई इतना उसका प्रेशर है, whereas during reaction or after reaction x pressure decreases, s pressure decreases, मतलब pressure decreases by x, pressure x amount से decrease होता है, initial pressure कितना था pi, during the time period whatever the time t we have taken x इतना pressure decrease होता है, now final pressure कितना होगा, so final pressure will be फाइनल प्रेशर कितना होगा आप देखते हैं हम लोग, फाइनल प्रेशर विल बी दैट इज पी आई माइनस एक्स एट टाइम टी इज इक्वल टू टी, टाइम टी इज इक्वल टू टी इतना है। अब देखिए दिस इज द न्यू प्रेशर, इनिशियल प्रेशर कितना था पी आई, डिक्रीज कितने से हुआ एक्स से, तो अभी जो रिमेनिंग प्रेशर है वो होगा पी आई माइनस एक्स एट टाइम टी इज इक्वल टू टी, इतना प्रेशर होगा, तो आप देखिए ना कि टोटल प्रेशर कितना होगा, मतलब सोल्यूशन के अंदर ये, मतलब ये पहला कंसिडरेशन है, दूसरा कंसिडरेशन है कि एट द सेम टाइम
interruption into the network, I think so, and that's why it's a fall down. So I resumed. I'm sorry for this technical error. Okay. So once again, let's go ahead with this. Let's come ahead with this. We are discussing indicative rate law for first order reaction. We have seen that. Also, we have seen half life period for the first order reaction. Now, we have to discuss indicative rate law for first order reaction in gaseous phase substances. We have considered the reaction gaseous phase, that is, you can say A produces B plus C. This is the gaseous reaction because all reactants and all products are in gaseous phase. Now, the thing is that when there is a gaseous phase, concentration can be expressed in two different ways, that is, moles per dm cube as well as partial pressures. So, pressure is a terminology which affects the gaseous state. So, in that sense, you can say here we have considered initial pressure of A being as a reactant is Pi at time t is equal to zero. Now, with the time, reaction proceeds and pressure of A decreases by X, the pressure decreases by X amount, and the final pressure will be Pi minus X at time t is equal to t. So, t is the time. Pe, हमारा अभी फाइनल प्रेशर कितना होगा वहां पे, तो पी आई माइनस एक्स होगा क्योंकि इनिशियल हमारा पी आई था, एक्स हमारा डिक्रीज होगा, तो अभी बचा हुआ प्रेशर वहां पे पी आई माइनस एक्स कितना हमारा, दैट इज यू कैन से फाइनल प्रेशर. नाउ एट द सेम टाइम बी एंड सी विल बी प्रोड्यूस्ड, बी एंड सी तैयार हो जाएंगे उसके अंदर, तो इसके अंदर होगा प्रेशर ऑफ बी एंड सी, वो भी आएगा, तो वो क्या होगा, सो प्रेशर ऑफ सी प्लस प्रेशर ऑफ बी, सॉरी प्रेशर ऑफ सी प्लस प्रेशर ऑफ बी, ऐसा करते हैं प्रेशर ऑफ बी is equal to pressure of C must be equal to X. अब देखिए इसका प्रेशर अगर X से डिक्रीज हो रहा है तो इसका प्रेशर X से बनेगा, इसका प्रेशर भी X बनेगा. तो फाइनली T टाइम के बाद हमारा जो कंटेनर है उस कंटेनर के अंदर प्रेशर ऑफ B और प्रेशर ऑफ C दोनों इक्वल होंगे, which would be equal to X. तो B का प्रेशर भी X है, C का भी प्रेशर X है. फाइनली टोटल प्रेशर कितना होगा, सिनेरियो नाउ टोटल प्रेशर, टोटल प्रेशर जो होगा वो टोटल प्रेशर क्या होगा, अभी इसके अंदर हमारा जो कंटेनर है, सपोज ऑल रिएक्शन इज गोइंग ऑन हियर इन द कंटेनर, इस रिएक्शन के अंदर कंटेनर हुआ, इसके अंदर ए है, बी है, सी भी है. सो गैसीय स्टेट के केस में क्या होता है कि ए बी सी बीइंग ऑल आर गैसेस दे विल एग्जर्ट द प्रेशर, ए भी प्रेशर देगा, बी भी प्रेशर देगा और सी भी प्रेशर देगा, तो प्रेशर तो उसके अंदर आएगा. सो टोटल प्रेशर क्या होगा, तो टोटल प्रेशर विल बी प्रेशर ऑफ ए प्लस प्रेशर ऑफ बी प्लस प्रेशर ऑफ सी, इतना रहेगा. टोटल प्रेशर इज इक्वल टू टोटल प्रेशर ऑफ प्रेशर इज इक्वल टू प्रेशर ऑफ ए प्लस प्रेशर ऑफ बी प्लस प्रेशर ऑफ सी, जो भी टी टाइम के बाद ये सारे प्रेजेंट है तो उतना प्रेशर उसके अंदर रहेगा. सो नाउ पी ए का प्रेशर कितना है हमें देखा, फाइनल प्रेशर इज पी आई माइनस एक्स, दिस इज पी आई माइनस एक्स है, प्लस पी बी का प्रेशर कितना है एक्स, और पी सी का प्रेशर कितना है वो भी एक्स, तो एक्स बनेगा. अब ये माइनस एक्स प्लस एक्स चला जाएगा तो ये बचेगा पी आई माइनस एक्स, इतना बचेगा. So that is the total pressure. ठीक है ना, टोटल प्रेशर. अभी हमने इनिशियली देखा था कि टोटल प्रेशर ऑफ ए कितना है, बट टोटल प्रेशर ऑफ ए इज इक्वल टू टोटल प्रेशर ऑफ ए इज इक्वल पी आई माइनस एक्स था, है ना, दैट इज यू कैन से ये था. अभी टोटल प्रेशर इज दिस पी, टोटल प्रेशर इज इक्वल पी आई पी माइनस, यहाँ पे सॉरी रिअरेंज करते हैं, एक्स का वैल्यू कितना आएगा यहाँ पे, देखो थोड़ा सा रिअरेंज करते हैं, एक्स इक्वल टू पी आई इस तरफ भेज देंगे, सो एक्स इज इक्वल टू पी आई माइनस पी, इतना टर्म आएगा कि एक्स इस तरफ भेज दिया हमने, पी इधर आएगा, पी इज इक्वल टू पी आई माइनस एक्स, इतना रहेगा. क्लियर, सो वी गॉट दिस वन. नाउ बट प्रेशर ऑफ ए इज क्या था, पी आई माइनस एक्स था, तो एक्स का वैल्यू हमने ये कैलकुलेट किया, यहाँ पे रख देते हैं हम लोग. सो देयरफॉर दिस इज इक्वेशन नंबर वन, दिस इज इक्वेशन नंबर टू. Putting equation one in equation two, यहाँ पे हमने x का वैल्यू कैलकुलेट किया और x का वैल्यू हम इस equation के अंदर रखेंगे जो total pressure of A है, जो initial है, क्योंकि reaction में reactant pressure ज़्यादा matter करेगा हमारे लिए, जो भी है वो decrease increase हो, तो वो यहाँ पे रख देते हैं. तो क्या होगा फिर, P pressure of A is equal to P I minus, ये क्या होगा, in bracket P I minus P, ऐसा रहेगा. Got it? So here P A is equal to P I minus P I plus P, इतना रहेगा. ठीक है, so we can do this one. So there is something is wrong. Minus plus, is there any mistake we have made? P I minus X, we have considered here total pressure, huh?
So how much is the total pressure we have considered? Total pressure is equal to PA plus PB, PI minus X plus X, PI minus X barabara. यहाँ पे मिस्टेक है, पी आई ये माइनस माइनस एक्स प्लस पी एक्स प्लस एक्स है हमारा, सो यह पी आई प्लस एक्स बनेगा, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक है, सो वी कैन पी इज इक्वल पी आई प्लस एक्स बनेगा, तो एक्स इक्वल टू एक्स पी आई सर भेजेंगे तो पी माइनस पी आई, वी गॉट दिस, ये इक्वेशन हम लोगों को मिल जाता है इसके अंदर, और ये इसके अंदर रखेंगे अभी, सो ये जो है पी आई माइनस एक्स, तो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स, इसका वैल्यू कितना है, पी माइनस पी आई, सो पी माइनस पी आई, ये इक्वेशन मिलेगा. So, आप देखिए ये अगर ब्रैकेट सॉल्व करते हैं तो पी आई माइनस पी प्लस पी आई, सो पी ए इज इक्वल टू पी आई, पी ए कितना होगा ट्वाइस पी आई माइनस पी, ये वैल्यू आएगा, सो दिस इज द टोटल प्रेशर ऑफ पी ए, ये हम लोग को मिला, ठीक है, सो दिस इज द टोटल प्रेशर ऑफ ए, इस इक्वेशन हम लोग को मिलेगा. नाउ दिस इज द टोटल प्रेशर ऑफ पी आई कैलकुलेटेड, एंड दिस इज इन केस ऑफ गैसियस फेस टोटल प्रेशर आएगा, मतलब टोटल प्रेशर की जरूरत क्या है हम लोगों को याद रखिएगा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इन व्हाट केस वी हैव टू कैलकुलेट इंटीग्रेटेड रेट लॉ फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन इन गैसियस फेस, तो इंटीग्रेटेड रेट लॉ क्या हमारा यही है ना, अभी इस इक्वेशन के अंदर वी हैव दिस इक्वेशन, दैट इज वी हैव के इज इक्वल टू 2.303 अपॉन टी लॉग बेस 10 ए नॉट बाय ए टी, ओके ये हम लोगों को मिल जाता है. आप क्या करना याद रखिएगा कि a नॉट क्या है, व्हाट इज a नॉट, a नॉट इज आवर इनिशियल कंसंट्रेशन, व्हाट इज at, at इज आवर फाइनल कंसंट्रेशन, तो हमने जो इनिशियल कंसंट्रेशन लिया था वो इनिशियल कंसंट्रेशन कितना है, वी हैव इनिशियल कंसंट्रेशन मतलब प्रेशर जो लिया था हमने, दैट इज a का दैट इज pi, दैट इज इनिशियल प्रेशर इनिशियल कंसंट्रेशन, और फाइनल जो कंसंट्रेशन और प्रेशर हमें दिखा रहा है, फाइनल प्रेशर जो हमारा वो ये है, व्हाट इज रिमेनिंग आफ्टर ट्वाइस pi अपॉन p माइनस p, सो वी कैन पुट दिस वैल्यूज हियर, तो ये वैल्यू अगर यहां पे रख देते हैं तो यार k इज इक्वल टू 2.303 अपॉन t लॉग बेस 10, a नॉट का वैल्यू हमने देखा था, यू कैन से p i, और हियर यू कैन से फाइनली इज दिस ट्वाइस p i माइनस p, सो दिस इज द इंटीग्रेटेड रेट लॉ फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन इन केस ऑफ गैसियस फेज और गैसियस रिएक्टेंट, इतना हम लोग को मिलता है, समझ रहे हम लोग, सो इन दैट सेंस व्हाट वी कैन से हियर, हमने क्या डिस्कस किया था, सबसे पहले देखा हमने इंटीग्रेटेड रेट लॉ ऑफ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, दूसरा हाफ लाइफ पीरियड, और तीसरा देखा इंटीग्रेटेड रेट लॉ ऑफ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन इन गैसियस फेज, और गैसियस फेज के अंदर होता क्या है कि कंसंट्रेशन कैन बी एक्सप्रेस इन टर्म्स ऑफ प्रेशर, प्रेशर टर्म्स में कंसंट्रेशन एक्सप्रेस किया जाता है, और इसलिए हमने क्या किया कि ए गिव्स यू बी प्लस सी, ये हमारा रिएक्शन हमने कंसिडर कर दिया, और इस रिएक्शन के अंदर खासियत हमारी क्या है कि ए बी और सी तीनों सब्सटेंसेस गैसियस फॉर्मेट में, भले रिएक्टेंट हमारा एक होता है, प्रोडक्ट हमारा दो है बी और सी, बट सारे गैसियस स्टेट में, और उसके अंदर इनिशियल प्रेशर ऑफ ए जो है वो पीआर है, कंसीडर किया जब टाइम टी इज इक्वल टू जीरो, वेयर एज ड्यूरिंग द टाइम टी एक्स प्रेशर डिक्रीजेस, तो फाइनल प्रेशर ऑफ ए इज पीआई माइनस एक्स एट टाइम टी इज इक्वल टू टी, इतना बचा उसके अंदर. नाउ थिंग इज दैट व्हाट वी हैव डन, प्रेशर एट द सेम टाइम बी एंड सी नाम के सब्सटेंसेस भी वहां पे तैयार हो चुके हैं, उनका भी अपना एक प्रेशर होगा जो टोटल प्रेशर के अंदर आएगा, तो प्रेशर ऑफ बी एंड सी क्या आएगा, तो प्रेशर ऑफ बी मस्ट बी इक्वल टू प्रेशर ऑफ सी मस्ट बी इक्वल टू एक्स, और ये हम टर्म क्यों ले सकते हैं, इस रिएक्शन के दिखता है कि वन मोल ऑफ ए रिएक्ट्स टू प्रोड्यूस वन मोल ऑफ बी एंड वन मोल ऑफ सी, तो अगर सॉरी ए का प्रेशर एक्स से डिक्रीज होगा तो बी का और सी का प्रेशर एक्स से ही बढ़ेगा, ओके सो इन दैट सेंस प्रेशर ऑफ बी एंड प्रेशर ऑफ सी मस्ट बी इक्वल टू एंड दैट इज इक्वल टू एक्स, ये हमें देगा. नाउ हमें टोटल प्रेशर कैलकुलेट करना था, तो टोटल प्रेशर जो है वो टोटल प्रेशर हमने किया कि प्रेशर ऑफ ए प्लस प्रेशर ऑफ बी प्लस प्रेशर ऑफ सी, तो ए का जो फाइनल प्रेशर था जो रिमेनिंग था पी आई माइनस एक्स था, B का x बन रहा है, C का x बन रहा है, ये हमने सॉल्व किया, तो P टोटल प्रेशर इज इक्वल टू PI प्लस PX, इतना हमको मिल जाता है. When T time उतना प्रेशर उसके अंदर बचा, मतलब ये सारे रिएक्टेंट वहां पे प्रेजेंट है, तो इसके अंदर हमने x का वैल्यू कैलकुलेट किया P माइनस PI, ये हम लोगों को मिल गया, बट PA इज इक्वल टू जो हमने यहाँ पे निकाला था, PA इज इक्वल टू PI माइनस X, ये हमारा A का रिमेनिंग प्रेशर है, X का वैल्यू जो निकाला हमने यहाँ पे रख दिया, तो फाइनली सिंप्लीफाई करके हमें प्रेशर ऑफ A आफ्टर टाइम T इज नथिंग बट ट्वाइस PI माइनस P, सो in order to calculate the integrated rate law for gaseous phase, we have this equation 2.303 upon t log base 10 a naught upon at, just under a naught is the initial concentration and at is the final concentration remaining. So that is k equal to 2.303 upon t log base 10 pi upon 2 pi minus p. बस इतना फर्क है. So this is the modification of first order reaction, जो हम calculate करते, जो हम react करते,
ये हम लोगों को इसके अंदर मिल जाता है. क्लियर ब्रदर्स? सो दैट इज व्हाट वी कैन से हियर, इंटीग्रेटेड रेट ऑफ अ फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. Now we have to discuss there are different types of graphical representations for these first order reactions. So let's go move the graphical representation of first order reactions. Then afterwards we'll move towards zero order reactions. Clear with this? So यहाँ पे तीन equations आते हैं. Integrated rate law का ये पहला वाला equation, दूसरा modified equation और ये वाला equation which is for this gaseous state of the reactant alone. तो ये हम लोग इसके अंदर मिल जाते हैं. Clear with this? So let's move to graphical representation of this reaction. पहले हम इक्वेशन लिखते हैं. ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. सो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, हमने रिएक्शन कंसिडर किया, दैट इज यू कैन से ए गिव्स यू प्रोडक्ट, ऐसा रिएक्शन हमने कंसिडर किया. ए गिव्स यू बी, ऐसा हमने रिएक्शन कंसिडर किया. तो इसका सबसे पहला रेट ऑफ रिएक्शन कैसा आएगा? तो माइनस बी ए अपॉन डी टी इज इक्वल टू के कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ए. ये हमारा रेट ऑफ रिएक्शन. सबसे पहला इक्वेशन हम लोग को ये मिला, दैट इज इक्वल से इंटीग्रेटेड रेट लॉ, रेट लॉ मतलब रेट लॉ हम लोग को मिलेगा डी अपॉन डी टी हम लोग को मिल जाएगा. दूसरा क्या मिलेगा हम लोग को? दूसरा जो हमने किया था के इज इक्वल टू 2.303 इंटीग्रेटेड रेट लॉ अपॉन टी लॉग बेस 10 कॉन्सेंट्रेशन ए नॉट अपॉन ए टी, ये हम लोग को मिल जाता है. और तीसरा एक क्वेश्चन जो हमने डिराइव किया था वह हाफ लाइफ पीरियड का, इसके बारे में तो टी वन हाफ इज इक्वल टू 0.693 अपॉन के. सो ये इक्वेशन हमने ऑलरेडी प्रूव किया है फॉर द फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ये है जिसका ये रेट लॉ है, ये इंटीग्रेटेड रेट लॉ है और उसका हाफ लाइफ पीरियड, और इन्हीं का हमें ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन डिस्कस करना है. तो सबसे पहले इस रेट लॉ के साथ चलते हैं. Rate is directly proportional to concentration. अभी देखिए first graph with this equation. So इस equation में आता है minus dA upon dT is equal to K concentration A first order reaction plus C. So this equation becomes Y is equal to mX plus C ऐसा आता है. So this is the equation all right. This is your Y coordinate, this is your X coordinate, this is the constant and this is your slope of line. आप जानते हो, है ना? So, equation line आपने देखा हुआ. So, according to y is equal to mx plus c, when we draw the graph, this is your graph for this one. तो आप देखिएगा, y coordinate क्या आपका? Y coordinate dA upon dt है. तो you can say dA upon dt, that is nothing but the rate of the reaction. X coordinate क्या आपका? Concentration of A. X coordinate है concentration of A. And this line has the slope k. Slope k मिलता है, which is passing through this straight line. And this c is a constant. We are here, which is जीरो ले सकते हैं हम लोग, जीरो कांस्टेंट है. तो मैं यहां पे अगर ऐड जीरो करता हूं तो डजंट मेक एनी डिफरेंस. सो दैट्स व्हाई दिस बिकम द कांस्टेंट, दिस बिकम द कांस्टेंट. सो दिस व्हाट वी हैव. सो दिस इज द ग्राफ फॉर रेट लॉ फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन. तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन पे एक ग्राफ आता है. ग्राफ इक्वेशन से डिराइव किया जाता है. बहुत सारे बच्चे देखिए यहां पे मिस्टेक करते हैं, ग्राफ लर्न करने की कोशिश करते हैं. मैं कहता हूं कि लर्न करेंगे तो थोड़ा सा डिफिकल्टी होगा, उसे अगर अंडरस्टैंडिंग करेंगे तो ज्यादा बेनिफिट होगा आपको. तो अंडरस्टैंडिंग क्या है यहां पे कि we have this equation for first order reaction और इस equation को modify करते हैं, बस हम plus zero करते हैं, which is a constant term. So y is equal to mx plus c, मतलब this equation can be compared with the equation of line. Y is equal to mx plus c, जिसके अंदर y indicate the y coordinate, x indicate the x coordinate, m represent the slope of line. This line का slope क्या है? K है. So the slope of line is nothing but k. So that is the first graph what we get here for this one. Play with this. तो पहला graph हम लोगों को इसके अंदर मिल जाता है. Now इसके बारे में ग्राफ आता है. अभी इस इक्वेशन को मैं इधर ही करता हूँ, ये हटा देता हूँ, इसके बाद में देखेंगे हम लोग. अभी इस इक्वेशन के अंदर भी देखिए हम लोग कई सारे मोड ला सकते हैं. ये सारा टर्म इस तरफ भेज देते हैं, ये क्या होगा? लॉग ए नॉट अपॉन ए टी इज इक्वल टू, ये इस तरफ भेज दिया, के अपॉन 2.303 टी, इतना आएगा. ठीक है, इधर भी ऐसा कर सकते हैं हम लोग, इधर भी ऐसा कर सकते हैं, प्लस जीरो. So y is equal to m x plus c. So this is your y coordinate, this is your x coordinate, and this is your constant term. So इसका भी ग्राफ आएगा उसी हिसाब से. Okay, ये आएगा. अभी इसका slope जो वो plus में आ रहा है. तो इसका y coordinate क्या है? Log activity of a naught upon a t, ये आती है. X coordinate क्या है? T, that is time.
एक क्या आपका साइन है, शायद ये नहीं दिखाई दे रहा आपको, ओके यहाँ पे दिखा दिया, दिस इज टाइम, एक्स एक्सिस पे क्या आता है आपका टाइम कोऑर्डिनेट आता है, और ये जो आपका इस लाइन का स्लोप है, वी कैन हैव दिस स्लोप, स्लोप पॉजिटिव है, सो दिस इज अ स्लोप ऑफ लाइन, स्लोप व्हिच इज इक्वल टू के अपॉन 2.303, ये आपको आ जाएगा, सो दिस इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर दिस एक्टिविटी, दिस वन, क्लियर, तो इस तरीके से हम लोग को मिल जाता है, सो दिस इज द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, और भी कई सारे ग्राफ दिए जा सकते हैं, okay but that's all for today, see you tomorrow with this integrated rate law over zero order reaction calculation, thank you very much.